प्राचीन काल के अनंत विस्तार में जब देव भूमि पर अभी भी प्रकृति के प्रथम गीत गूंजते थे, एक वरा ने 5 पुत्रों को जन्म दिया। परंतु विधाता की लेखनी में कुछ और ही लिखा था। उनमें से एक नवजात शिशु भाग्य की पगडंडी पर पीछे छूट गया। अकेला, दुर्बल, भूख और प्यास की अग्नि में सुलगता हुआ, मृत्यु के आलिंगन के बिल्कुल समीप। उसकी करुण पुकार मानो ब्रह्मांड में एक कंपन सी दौड़ गई। माँ, कौन है यहाँ? मुझे भूख लगी है। उसी क्षण हिमगिरी के नीचे से गुजरती माता पार्वती का चरण उसके पास आया। जब उनकी दृष्टि उस मासूम परित्यक्त वरा शिशु पर पड़ी, उनके हृदय में ममता का अथाह सागर उमड़ पड़ा। यह बालक किसका है? वात्सल्य की सुवास से भरकर वे उसे उठा लाई और कैलाश की शांति में अपने पुत्र समान उसका पालन पोषण करने लगी। काल आगे बढ़ा, शिशु बढ़ा, पर रूप बदल गया। दांत विकराल, शरीर विशाल और भीतर कोई अदृश्य वेदना जो उसे भीतर से विदीर्ण कर रही थी। एक दिन वही पीड़ा उसके संयम को भस्म कर गई और वरा क्रोधित, विचलित, हिंसक बन उठा। यह जलन, यह पीड़ा सब मिटा दूंगा। वह धरती पर उतर आया। फसलें चूर्ण हो गई, खेत उजड़ गए, मनुष्य भूख से व्याकुल हुए। संसार भय और अराजकता के गर्त में डूबने लगा। देवता असहाय थे, धरती पुकार रही थी और अब केवल एक ही आधार था, महादेव। नंदी ने कैलाश पर आकर कहा, प्रभु, वरा अपना संतुलन खो बैठा है। वह धरती उजाड़ रहा है, प्रलय फैल रहा है। महादेव के नेत्रों में दृढ़ निश्चय चमका। अत्याचार चाहे देव का हो, चाहे दानव का, अन्याय सहा नहीं जाएगा। यह सुनकर माता पार्वती का हृदय व्याकुल हो उठा। विरह और ममता के बीच कांपती आवाज में उन्होंने निवेदन किया, प्रभु, यह वही बालक है जिसे मैंने पुत्रवत प्रेम दिया है। इसे वध मत कीजिए। माता की विनती से शिव का क्रोध शांत हुआ। उन्होंने उसे मृत्यु नहीं दी, पर उसे कैलाश से निष्कासित किया। जा वरा, पृथ्वी पर जा और अपने कर्मों का फल भुगत। वह व्यथित हुआ, पश्चाताप से कांप उठा। धरती को देखा, वह भी रो रही थी। तब उसने महादेव के चरणों में गिरकर क्षमा मांगी। प्रभु, मुझसे भूल हुई, मार्ग दिखाइए। शिव मुस्कुराए, विनाश के धुंधले धागों को काटते हुए। अब तू संहार नहीं, संरक्षण का प्रतीक होगा। धरती की प्रत्येक फसल तेरी शरण में रहेगी। तू होगा रक्षक, न्याय का प्रहरी। और उसी क्षण वह वरा रुधिर स्वभाव नहीं रहा। वह रूपांतरित हुआ, प्रकाश से भरा, धर्म से सना। वह बन गया पंजुर्ली देव।